जाल दिख रहा है ना भाई, कैसे लगाया है देखिए एकदम और एक बार बजाइए और यहाँ से फूल नहीं है, देखिए एक भी फूल नहीं है। वेलकम टू अनदर ब्लॉग। तो आज हम अभी एक मतलब आ रहे हैं अंकल, वो जो है ना बहुत बढ़िया शंख बजाते हैं, ठीक है, मुंह से ऐसे पों पों करता है, बहुत मस्त निकलता है, ओरिजिनल शंख की जैसा आवाज़ निकलता है, ठीक है। तो चलिए आप लोग को सुनाते हैं आवाज़, ठीक है। वो आ रहे हैं अंकल, तो अभी दिखाते हैं आपको। तो गाइस ये जो है ये दिखा रहे हैं, ये जो है बहुत बढ़िया शंख बजाते हैं। और एक बार बजाइए और यहाँ से बजाते रहिए, मतलब 2-4 बार। वाह खतरनाक बज रहा है, देखिए एक बार मेरे साथ में बजाइए और एक बार देखिए एकदम पूरा एकदम एक और बजा दीजिए। मस्त है। तो देखिए गाइस यही है, तो देख लीजिए पूरा भयंकर शंख बजाते हैं। तो क्या आइएगा, मजाक कीजिएगा। अभी इधर देखिए, ये आता हमेशा मेरे साथ मजाक करते रहता है। भाई लोग देखिए, ये लोग कितना लाद लिया है ट्रैक्टर से, देखिए बताइए। ठंड लगने लगा, स्वेटर पहनो। नहीं स्वेटर पहनो, ठंड लगने लगा। देखिए हम भी एकदम पहन लिए टी शर्ट, एकदम फुल टी शर्ट पहन लिया है, पूरा ओस जैसा है। इसका मुंह देखिए पूरा ब्लर कर देता है इसको। अभी ठा गया है, ठंडी में क्या करना चाहिए गाइस लोग? घूर तापना चाहिए, घूर लगा के, और क्या करना चाहिए। अच्छा, और जो है ना लाना चाहिए इसके तरह। हम लोग देखिए स्वेटर पहन, मतलब टी शर्ट और अंदर भी टी शर्ट है, और ये देखिए पूरा एकदम पहन लिया हुडी। देख सकते हैं दूध खाता है भैंस का बहुत ज़्यादा, ये लोग भैंस का दूध बहुत ज़्यादा खाता है ये लोग। देख सकते हैं गाइस, गोविंद भैया फान रहा है और जा रहे हैं फूल तोड़ने के लिए। देख सकते हैं गाइस, देख सकते हैं जा रहा है। तो गाइस देखिए अभी आनंद फान रहा है, ये ले करने के लिए फिर कहीं पे नहीं मिल रहा है। ये देखिए ब्लॉक का एरिया है, कितना मस्त है, देख सकते हैं। ये दिख रहा है जाल दिख रहा है, ये कितना खतरनाक तरीका से लगा है। ये दिख रहा है यहाँ पे, देखिए ये जाल दिख रहा है ना भाई, कैसे लगाया है देखिए, एकदम लगता है सुपरमैन ना, स्पाइडरमैन। हाँ स्पाइडरमैन जैसा बना है। भगवान का दर्शन कर ले, पहले भगवान का दर्शन करना चाहिए ना हमको, इसीलिए चलिए भगवान का दर्शन करते। खुल गया गाइस, अभी इसको खोलेंगे। खुल गया, देखिए यहाँ पे आने के बाद सुकून ही कुछ और है गाइस, सुकून। ये भाई सुबह यहाँ पे आ गए, आप लोग दर्शन कर लीजिएगा, ठीक है। ओ भाई जय भगवान, एक बार एक बार का पूजा करने आए, देख सकते हैं गाइस। वाह दीजिए एक बार भगवान हमको, मेरे ऊपर भी दया मान दीजिए, बनाइए, ठीक है गाइस। मतलब आम का गाछ बहुत सारा, लेकिन 4-5-7-5-6 गो आम का गाछ है, देख सकते ये भी आम का गाछ है। बाहर से के मंदिर ऐसा दिख रहा है। यहाँ पे वीडियो सीओ प्रखंड हल जिला बबुआन से हिला, ये गाना सुनाते, ठीक है। प्रखंड होल जिला बबुआन से हिला। फूल नहीं है, देखिए एक भी फूल नहीं है। करे तो करे क्या, समझ ही नहीं आ रहा है। देखिए गाइस इसका बहन जब वहाँ पे इंतजार कर रहे, देखिए वहाँ जो इसका इसी का बहन है, वहाँ इसको देगी अभी चोट। हम अपना घर तो अभी देख सकते हैं, ये देखिए अभी कैसा है पूरा, अभी इसको सजाना पड़ेगा। मम्मी नहीं मिलो फूल, घर में कोई नहीं, पूरा ब्लॉक छोड़ मार ली। जानते गाइस सुबह चाय पीने में मजा ही कुछ हो रहा है, ठीक है। मजा आ गया, और टीका लगाया अभी मम्मी, तो देख सकते हो गाइस। अभी बिछाना सरियाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मेरा कैसा बिछाना है देख सकते हैं। अभी इसको भी अभी पूरा फ्रेश करेंगे, देखते रहिएगा। तो अभी पूरा क्लीन कर दिए, हम लोग यहीं सोते, ठीक है, एकदम मस्ती से। देखिए हमारे बगल में पीछे में देखिए कितना गड्ढा है, मतलब बाउंड्री के उस पार है, यहाँ पर देखिएगा उस पार। अभी दिखाते हैं इस पर क्या है, देखिए कितना एकदम पूरा क्लीन है। वहाँ से देखिए पूरा, और उधर देखिए पूरा सब, उधर पूरा बिल्डिंग सब है, देखिए। तो चलिए हम छोटे सा ब्लॉग बनाते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तो तब लिए बाय बाय। और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।